मुंदरी नस्ल के की भेड़ है जी। अच्छा किवें मंगाई होना इंदा किवें मंगाई के मंगाई 13.5 माशाल्लाह। कितने महीना दा है आखिर किवें दे से फाइनल 8 ठीक है 8 अच्छा जमे नहीं आले अच्छा बात किवें दे से 13.5 घटेंदा ने बात तू तो आते जमा ही नहीं बात हुन किवें घटेंदा 12 बहुत रेट है यार इंदा यो रेट है शाबाश इसका 17,000 मांग रहे हैं ये माशाल्लाह बहुत सेहतमंद है मुंदरी नस्ल की भेड़े बच्चे ए नारियन के मादियां ही नाच केरे दू माशाल्लाह मुख्तलिफ रेट्स हैं काफ़ी महंगे हैं जी नस्ल अच्छी है बहुत बड़ी हो जाती है माशाल्लाह।